वालेकुम वेलकम बैक टू फिज़ा फ़ूड हईज़ आज की व्लॉग में हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं बहुत मज़ेदार और सीक्रेट बिरयानी की रेसिपी जो कि मेरे घर में मेरी फैमिली और फ्रेंड्स को बहुत पसंद है मैंने सोचा ये रेसिपी आपके साथ भी शेयर कर लूँ यहाँ से स्टार्ट करते हैं अपनी आज की वीडियो को और ये था संडे मॉर्निंग हम बाहर नाश्ता करने गए थे नाश्ता करके घर वापस आए थे मैंने सोचा आज संडे है नाश्ता भी बाहर से करके आए हैं तो मैं क्यों ना अपनी वीडियो बनाऊँ यहाँ पे मेरे साथ एक सीन हो गया था सीन ये था कि मैं वीडियो एडिट करने लगी थी सारी पिक्स गैलरी से शेयर करने लगी थी इन शॉर्ट में और वहीं से मेरी गलती से मेरा हाथ लग गया टच हो गया और सारी गैलरी से वीडियो पिक्स डिलीट हो गई बहुत अफसोस हुआ कि मैंने ये क्या कर दिया और आज एब्सेंट माइंड में कैसे हो गई लेकिन कोई बात नहीं मैं दोबारा उसी जगह पे जाऊंगी वही चीज़ें खाऊंगी और आपके साथ भी शेयर करूंगी वीडियो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं अपनी सीक्रेट बिरयानी की रेसिपी जिसके लिए हमें चाहिए 300 ग्राम के जितने सेले चावल यानी कि एक कप के जितने सेले चावल चावलों को अच्छी तरह से वॉश करेंगे और भिगो अगर आपके पास टाइम है तो आप 15 से 20 मिनट के लिए भिगो कर रखें लेकिन मेरे पास टाइम नहीं है तो मैं जस्ट अच्छी तरह से वॉश करूँगी पानी को मैंने बॉयल होने के लिए रख दिया है और यहाँ पे मैं ऐड करूँगी एक बड़ी साइज़ का आलू और बड़ी साइज़ में कटिंग की है क्योंकि मुझे चावल और पुलाव के साथ आलू बहुत मज़े के लगते हैं तो मैं ऐड कर रही हूँ ये ऑप्शनल है अगर आप नहीं करना चाहते हैं तो कोई मसला नहीं, नहीं भी कर सकते जब तक आलू बॉईल हो रहे हैं तब तक हम चावलों को वॉश कर लेते हैं और ये बाकी चीज़ों की भी कटिंग करना इस्टार्ट करते हैं अगर चैनल पर नहीं है अभी तक लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाली मज़े मज़े की रेसिपीज़ की वीडियोस और व्लॉग्स आप तक पहुंच जाए चिकन को वॉश कर लेते हैं मैंने यहाँ पे लिया है आधा कप की जितना कुकिंग ऑयल एक मीडियम साइज़ की प्याज है प्याज को प्यास तो अच्छी तरह से फ्राई करेंगे इतना फ्राई करेंगे कि प्याज का कलर थोड़ा सा चेंज हो जाए यानी कि हल्का सा पिंक आ जाए कलर ये बिरयानी बनाना बहुत आसान है और इतनी टेस्टी और मज़े की बनती है ना मैं क्या बताऊँ तो आप ये वाली रेसिपी ज़रूर ट्राई करिएगा इसमें खड़े मसाले जाते हैं और जिसमें है वन टेबल स्पून साबित ज़ीरा दालचीनी एंड ब्लैक पेपर है तेज़पात है बड़ी इलायची छोटी इलायची ये सब हम मसाले साबित डालेंगे टू टेबल स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट ये सब मसाले डालने के बाद हम कुछ पाउडर किए हुए भी मसाले डालेंगे जिसमें है वन टेबल स्पून हल्दी पाउडर है टू टेबल स्पून रेड चिली पाउडर है वन टेबल स्पून साबित धनिया नमक हसबी जाएगा ये सब मसाले डालने के बाद हम चिकन को फ्राई करेंगे और थोड़ी देर के लिए कवर करके छोड़ देंगे जब चिकन वाला पानी ड्राई हो जाएगा ऑयल ऊपर आ जाएगा उसके बाद हम बाकी चीज़ें ऐड करेंगे यहाँ पर मैंने ऐड किया है वन टेबल स्पून की जितना अदरक का पाउडर सेलेड की कटिंग मैंने कर ली है सेलेड को ठंडा होने के लिए रख देते हैं और बनाते हैं यहाँ पे रायता क्योंकि रायते के बिना तो बिरयानी कम्प्लीट नहीं है आप सोच रहे होंगे कि ये हांडी यहाँ पे क्यों है क्योंकि मैं यहाँ पर आज हांडी बिरयानी बना रही थी पर यह था कि अनफॉर्चुनेट गैस चली गई थी और सिलेंडर भी काम नहीं कर रहा था मैंने सोचा कि आज बस रेसिपी भी नहीं बनाती यहाँ पे ही छोड़ देती हूँ लेकिन गैस आ गई थी बहुत मज़े की खुशबू आ रही है खड़े मसालों की और यहाँ पर मैंने कोई भी पानी वगैरह ऐड नहीं किया अभी हम ऐड करेंगे तीन मीडियम साइज़ के टमाटर और कुछ हरी मिर्च एक कप की जितना दही ऐड किया है दही ऐड करने के बाद हम कवर करके छोड़ देंगे जब टमाटर अच्छी तरह से गल जाएंगे मेल्ट हो जाएंगे और दही वाला पानी भी ड्राई हो जाएगा उसके बाद हम दोबारा से मिक्स करेंगे चावल मैंने ऑलरेडी बॉईल करके रखे हैं चिकन कौरमा तैयार हो चुका है अब हम बिरयानी को तेह लगाएंगे जिस तरह आप घर में बनाते ही बिरयानी और तेह लगाते हैं आपने भी इसी तरह से तेह लगानी है लास्ट में थोड़ा सा फूड कलर ऐड करेंगे और बस हरा धनिया हरी मिर्च पुदीना और लेमन के कुछ स्लाइस रख देंगे और दम पे रखेंगे पाँच से सात मिनट के लिए दम खत्म होने के बाद हम डिश आउट करेंगे और ज़बरदस्ती सीक्रेट बिरयानी हमारी तैयार हो जाएगी इतनी इजी रेसिपी मेरे ख्याल से आप पहली दफ़ा में ही बहुत मज़े की बिरयानी बना सकेंगे अगर आप पहली दफ़ा देख रहे हैं तो यकीन करें बहुत मज़े की बनेगी ये रेसिपी अपने घर पर ज़रूर ट्राई करिएगा इतनी मज़े की और स्पाइसी बनी है कलरफुल जी वाली बिरयानी रायते और सेलेट के साथ सर्व करें मैं भी यहाँ पर मुझसे भी वेट नहीं हो रहा मैं भी यहाँ पे बिरयानी खाती हूँ आई होप कि आपको आज वाली रेसिपी पसंद आई होगी इतनी इजी और यमी रेसिपी वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एंड कमेंट करना मत भूलिएगा मुझे दीजिए इजाज़त मिलते हैं किसी न्यू रेसिपी में न्यू वीडियो के साथ और देखते रहें फिजा फूड आयरीज इंजॉय करते रहें हमारी रेसिपीज़ को लिटरली बहुत मज़े की बनी है आप जब अपने घर पे बनाएंगे तो सच्ची मुझे दुआएं देंगे कि इतनी आसान और टेस्टी बिरयानी कैसे बनी है अल्लाह हाफिज़ कीप वॉचिंग